अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मेरा नाम है ज़ैम अली। तो आप इस वक्त देख रहे हैं फैंट्रो यूट्यूब चैनल। तो गाइज़, सबसे पहले मैं आपसे दो तीन बातें करना चाहूँगा। यार, आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो आप ज़रूर कमेंट करके बताया करो कि किस चीज़ की समझ नहीं आई। और बाकी दूसरी एक बात, जो आपने सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर करो यार। मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, वीडियो बनाकर फिर यूट्यूब पर अपलोड करनी होती है। थंबनेल भी मुझे इतने क्रिएट करने नहीं आते, लेकिन मैं ये यूट्यूब मेरा कोई बिजनेस नहीं है, ये मैं सिर्फ फ़न के लिए ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, ये हमारा जो टास्क है, ये मैंने एक ऐप ढूंढी है जो कि कुछ लोगों को फ़ायदा होगा और कुछ लोगों को नहीं फ़ायदा होगा। कुछ लोगों को उनके पास ये ऑलरेडी ये चीज़ होगी, उनके माइक अच्छे होंगे। अच्छा, जिनके माइक माइक से नॉइस आती है, उनका हाल मैं ढूंढ लिया, ठीक है। अभी पता क्या है, अभी ये चीज़ आपको मैं दिखा देता हूँ। तो अभी जो है ना, आप मेरी आवाज़ देख सकते हैं। अभी ये देखे, मैं बोल रहा हूँ हेलो हेलो। गाइस, इसको मैंने वापस से ऑन कर लिया है, माइनस और अदर नॉइज़ को, ठीक है। ये वाली ऐप जो है, मैं आपको आज डाउनलोड करवाऊँगा। ये आपको फ़ायदा देगी, क्योंकि अब जब भी पबजी में बात करते हैं या किसी भी ऐसी ऑनलाइन गेम जहाँ आवाज़ की ज़रूरत होती है, वहाँ बात करते हैं तो पीछे से नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है जो आपको प्रॉब्लम देती है। तो अभी ये डाउनलोड करने के लिए आपने सबसे पहले जाना है गूगल पर। मैं इसका जो है ना लिंक आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। और उसके बाद ये आपको इस तरह की फ़ाइल, एक मिनट, इस तरह की फ़ाइल आ जाएगी, ठीक है। ये फ़ाइल जो है ना, आपने इसे ओपन करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हो, तो इसे आपने इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद थोड़ा सा टाइम लगेगा इंस्टॉल होने में। इंस्टॉल होगा, इंस्टॉल होने के बाद आप इसको जो है ना, वो आपकी आवाज़ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इंस्टॉल करने के बाद आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। और मेरी वीडियो यहाँ तक थी। अच्छा, जो है ना, मैं कह रहा था कि यार, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। मैं वीडियो आपके लिए शूट करता हूँ, खास करके कि मेरा कोई बिज़नेस नहीं है, ठीक है। ये यूट्यूब, मैं जस्ट फन के लिए ये वीडियो बनाता हूँ। इसके साथ अल्लाह हाफिज़।